Hello friends, ये inverse trigonometry का part 2 present करने वाला हूँ आज. Last video में जो previously video है मेरा, उसमें मैंने ये fourth example आपको समझाया था. Okay, and this was the example that we completed in last video. I hope you are getting what I'm trying to explain. Hopefully better and better video will be published soon. Okay, so today I'll start with this example. So the example is this. Tan inverse under root ke andar hai 1 minus cos 1 plus cos. Now if you are knowing the formula, that's fine. Otherwise I'll write the formula for you. That is 1 minus cos theta is equal to hota hai 2 sin square theta by 2, and 1 plus cos hota hai 1 plus cos theta is equal to 2 cos square theta by 2. ये दो फॉर्मूला है जो frequently 12th standard में यूज होती है. So if you can remember this, then it is good enough. Okay, so आपको ये याद रखना पड़ेगा. 1 minus cos theta क्या होता है? 2 sin square theta by 2. 1 plus cos theta क्या होता है? 2 cos square theta by 2. So that will apply directly. अगर हम इसको divide कर लेते हैं, ये जो form है question में आपके सामने box में रखा है ये वाला, तो form which is here, it is in the root. Root के अंदर है ये. So 1 minus cos upon 1 plus cos का होता है, और 1 minus cos upon 1 plus cos की वैल्यू होगी. अगर इसको आप डिवाइड कर लोगे तो वो बनेगा 2 2 कैंसिल. sin upon cos क्या होता है? 10. यू शुड नो दिस. sin upon cos क्या होता है? दैट इज नथिंग बट 10. यहां पे स्क्वायर है तो उसके हिसाब से यहां पे क्या आ गया? 10 स्क्वायर, 10 स्क्वायर थीटा बाय 2. Okay, now as we are not sure that okay, square root jab lete to positive or negative kaun si value ho pata nahi, iske liye humne kya rakha hai, isko modulus ke andar rakha hai, ye raha modulus. Okay, so hume verify karna padega ki ye jo x by 2 hai wo kaun se quadrant mein hai. So uske liye hume question mein ye already theta diya hai ki bhai x ki value kahan pe hai, minus pi less than x less than pi. अगर हम x by 2 बनाना चाहते हैं तो इसको 2 के साथ divide कर लो. So minus pi by 2 less than x by 2 less than pi by 2. अब x by 2 जो हुआ वो minus pi by 2 to pi by 2, that is here. ये हुआ minus pi by 2, ये हुआ pi by 2, that is covering 4th and 1st quadrant. 4th and 1st quadrant दोनों को cover कर रहा है. So हम क्या करेंगे, ये जो पूरा रास्ता है minus pi by 2 to pi by 2 का, हम दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे. एक रास्ता ले लेंगे minus pi by 2 less than x by 2 less than 0, मतलब fourth quadrant, this is fourth quadrant and this is first quadrant. This is first quadrant. Now fourth quadrant में tan theta क्या होता है? I hope you all know this. Fourth quadrant में tan theta क्या होता है? Negative. अगर आपको याद है तो ठीक है, नहीं तो ये फिर से समझा रहा हूँ. All STC, all student take coffee. उसके हिसाब से हमने, मैं usually बच्चों को याद करवाता हूँ. All student take coffee. All means all trigonometric function are positive. Here sine and its inverse, that is cosec, is positive. Tan and its inverse cot is positive in third quadrant, and in fourth quadrant cos and sec is positive. So hum agar dekhe here in fourth quadrant, to tan x kya hota hai? Negative. Tan x negative hoga to ye modulus ki value kya banegi? Minus tan x by 2. Tan inverse minus ko kya karta hai, wo humne padha tha pehle slide, pehle lecture mein. To minus ko bahar fekega, wo here. Aur ye x by 2 jo hai wo kahan pe hai? Minus pi by 2, minus pi by 2 to 0. Here x by 2 ki value kahan pe hai? Minus pi by 2 to 0. Tan inverse ke range mein hai. So ye tan inverse nullify kariye, final answer kya aayega? Minus x by 2, ye part ka answer.
अगर ये फर्स्ट क्वार्टर में है तो ऑब्वियसली फर्स्ट क्वार्टर में सब ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन पॉजिटिव है, तो हम डायरेक्टली 10x by, इसको डायरेक्ट क्या करेंगे, 10x by 2 is positive, so 10 inverse 10x, 10 inverse 10x is equal to x by 2, 10 inverse और x by 2 कहाँ पे आया, x by 2 कहाँ पे है, 10 inverse की रेंज में है, so 10 inverse और that cancel, answer is x by 2. Now we'll go on to next example, और ये है second next example, okay? So 10 inverse, the question is 10 inverse cos x upon 1 plus sin x is the second question of the day. अब इसको solve करना है हमें आगे, so हम क्या करेंगे, ये जो cos है, cos की formula 1 plus sin को हम क्या लिखा है, ये रहा cos की formula क्या है, जैसे कि ये यहाँ पे मैंने mention cos 2x is equal to क्या होता है, cos square x minus sin square x, तो ये cos x का फॉर्मेशन हमने यहाँ पे लिखा ये रहा cos square x by 2 minus sin square x by 2, ओके, और नीचे ये 1 के बदले, ये 1 जो है यहाँ पे 1 के बदले मैंने लिखा है cos square x by 2 plus sin square x by 2. अब x by 2 के फॉर्म में क्यों किया, यहाँ पे जो sin x है उसका रिडक्शन क्या होता है, 2 sin x by 2 cos x by 2, ये रहा 2 sin x by 2 cos x by 2, ओके, सो ये क्या बना, देखो ऊपर cos x का लिखा हमने cos square x by 2 minus sin square x by 2, 1 minus 1 plus sin x का हुआ, 1 का हुआ cos square x by 2 plus sin square x by 2, ये है 2 sin x by 2 cos x by 2, सो ये क्या बना, और ये क्या हुआ, सो इफ यू रिमेंबर द फॉर्मूला, आई होप आपको ये पता होगा, a square minus b square क्या होता है, क्या होता है a square minus b square, that is a minus b and a plus b, so उसके हिसाब से ये जो ऊपर numerator है, ये रहा cos x by 2 minus sin square x by 2 is cos x plus sin x, this is cos x plus sin x, this is cos x minus sin x, और ऊपर जो हुआ denominator जो है ये perfect square है, किसका perfect square हुआ, वो cos x by 2 plus sin x by 2 का whole square, so numerator में क्या है cos x by 2 plus sin x by 2 है, और यहाँ पे क्या हुआ, ये रहा, तो ये क्या हो जाएगा cancel, okay, and ये cancel अगर हुआ तो ऊपर बचेगा cos x by 2 minus sin x by 2, नीचे बचेगा cos x by 2 plus sin x by 2, ये फिर से repeat हो रहा है question, हमने आगे की slide में already ये example कर दिया, ये वाला, ये रहा cos x minus sin x upon 1 plus sin x, okay, क्या किया था इधर, cos के साथ इसको ये term को divide किया था, तो same thing will repeat here, यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, ये term को cos के साथ divide करेंगे, तो हम लिख लेंगे इधर dividing by, dividing by cos x by 2, इसके साथ divide किया तो cos cancel होके क्या आ गया, 1, so मैंने direct लिखा है 1 के बदले मैंने क्या लिखा है 10 pi by 4, sin upon cos क्या होता है 10, यहाँ पे cos x by 2 upon cos x by 2 क्या होगा 1, यहाँ पे sin upon cos क्या होगा 10 x by 2, यहाँ पे जो 1 आता है उसके बदले हमने लिखा 10 pi by 4, so ये formula किसका बना, ये formula बना है 10 alpha minus beta, ये रहा, ये formula बना है 10 pi by 4 minus x by 2. Now before we cancel this 10 inverse, we need to check whether pi by 4 minus x by 2 is in the range of 10 inverse or not. So उसके लिए मैंने ऊपर यहाँ पे लिखा है, ये रहा, ये था हमारा question, question के अंदर यहाँ पे x की value किसके अंदर है, minus pi by 2 to pi by 2 के बीच में है, तो यहाँ पे हमने 2 के साथ divide कर लिया, ये रहा, ये equation को 2 के साथ divide कर लिया, तो ये रहा, ओके, नाउ हमें फॉर्म क्या करना है, पाई बाय 4 माइनस एक्स बाय 2, सो माइनस चाहिए तो माइनस को इधर मल्टीप्लाई कर लेंगे, ये रहा, ये मल्टीप्लाई माइनस ये, तो माइनस का क्या हो जाएगा प्लस, प्लस का क्या हो जाएगा माइनस, प्लस का हो जाएगा माइनस, ओके, सो ये पाई बाय 4 माइनस एक्स बाय 2 ये फॉर्म बना, अब क्या चाहिए आपको, पाई बाय 4, पाई बाय 4 ऐड कर लो, ऐड पाई बाय 4 ये,
यहाँ पे पाई बाई फोर ऐड करेंगे तो पाई बाई फोर प्लस पाई बाई फोर क्या होगा, पाई बाई टू। ये हो गया जो फॉर्म चाहिए वो, पाई बाई फोर माइनस एक्स बाई टू, और यहाँ पे माइनस पाई बाई फोर प्लस पाई बाई फोर क्या हो जाएगा, जीरो। सो विच बिलोंग्स टू, ये जो रेंज है वो किसके बीच में है, ओपन ब्रैकेट माइनस पाई बाई टू टू पाई बाई टू, ये ओपन है, ये जो है वो ओपन है, राइट। सो अगर वो उसके रेंज में आ जाता है, सो दिस विल गेट कैंसल एंड इज योर सॉल्यूशन पाई बाई फोर माइनस एक्स बाई टू। ओके, नेक्स्ट, दिस आर सम एग्जाम्पल, न्यू एग्जाम्पल, द एग्जाम्पल इज दिस, ये प्रूव करना है, साइन इनवर्स 2x अंडर रूट ऑफ 1 माइनस एक्स स्क्वायर इक्वल टू 2 साइन स्क्वायर, इजी है, सिंपल है। यहाँ पे इनवर्स के अंदर जो भी टर्म है उसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं या उसको कोई साइन के फॉर्म में लाना है, तो हम सपोज क्या कर लेंगे, x इज इक्वल टू सपोज कर लिया साइन थीटा, और उसका भी लॉजिक है व्हाई वी हैव टू सपोज ओनली साइन थीटा। अब आपको 10th स्टैंडर्ड में ये पढ़ाया होगा कि अगर आपको किसी ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट करना, 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा। सो मुझे क्या करना है, ये रूट निकालना है, आई वांट टू गेट रिड ऑफ दिस रूट, ये रूट निकालना है। तो ये रूट निकालने के लिए मैं ऐसे कोई अंदर ऐसी कोई वैल्यू लूंगा एक्स की कि ये एक ही बन जाएगा और स्क्वायर बनेगा। तो मैं अगर इधर एक्स के बदले साइन रख लेता हूँ तो क्या होगा, 1 माइनस साइन स्क्वायर होगा, 1 माइनस साइन स्क्वायर क्या होता है, कॉस स्क्वायर, ये होगा कॉस स्क्वायर थीटा। ओके, और उसका रूट है तो उसका रूट बन के क्या बनेगा, मुझे पता नहीं ये पॉजिटिव है नेगेटिव है, तो हम क्या लिख लेंगे इसको, मॉड्यूलस कॉस एक्स लिखेंगे। नाउ वेयर इज द थीटा लाएंगे, उसके लिए हमें एक्स की ये इंटरवल वैल्यू दी है कि मॉड्यूलस एक्स लेस देन 1 बाई रूट 2, इसका मतलब होता है कि एक्स की वैल्यू माइनस 1 बाई रूट 2 और 1 बाई रूट 2 के बीच में है। अब हम इसको थीटा के फॉर्म में घुमाएंगे, मतलब जो भी हमने एक्स की वैल्यू ली है क्या लिया है, साइन। अब साइन की वैल्यू 1 बाई रूट 2 कब होती है, माइनस 1 बाई रूट 2 फोर्थ क्वार्टर में, फोर्थ क्वार्टर में वो होता है माइनस पाई बाई फोर। यहाँ पे एक्स के बदले थीटा लिखा और 1 बाई रूट 2 के बदले क्या होगा, साइन की कौन सी वैल्यू के लिए 1 बाई रूट 2 होता है, पाई बाई फोर, बराबर। सो थीटा की वैल्यू आई है हमारे पास माइनस पाई बाई फोर, थीटा की वैल्यू हमारे पास आई है माइनस पाई बाई फोर टू पाई बाई फोर विच बिलोंग्स टू, हमें क्या चाहिए इधर इसको, हाँ थीटा की वैल्यू क्या हुई, माइनस पाई बाई टू फोर टू पाई बाई फोर, ये रहा, ये कौन सा हुआ फर्स्ट, ये कौन सा हुआ फोर्थ, कॉस यहाँ पे क्या होता है कॉस थीटा यहाँ पे होता है ग्रेटर देन जीरो। तो ये मॉड्यूलस को निकाल के हमने लिखा है, मॉड्यूलस को निकाल के हमने लिखा है प्लस कॉस थीटा। सो ये बना टू साइन थीटा इंटू कॉस थीटा, क्या बनेगा, साइन टू थीटा। आई होप यू नो दिस फॉर्मूला, अगर नहीं पता है तो यू हैव टू रिमेंबर दिस। ओके, टू साइन थीटा इंटू कॉस थीटा क्या होता है, साइन टू थीटा, वो हमने इधर रख दिया है कहाँ पे, ये पूरा टू एक्स इंटू अंडर रूट ऑफ वन माइनस एक्स स्क्वायर की वैल्यू को साइन टू थीटा लिखा है। नाउ वेयर इज टू थीटा, टू थीटा कहाँ पे है, तो हमें यहाँ पे टू के साथ मल्टीप्लाई करना होगा। तो टू के साथ मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास फॉर्म आया माइनस पाई बाई टू टू पाई बाई टू विच ऑब्वियसली बिलोंग्स टू ओपन इंटरवल माइनस पाई बाई टू टू पाई बाई टू। ओके, एंड एज इट इज साइन वी कैन कंसिडर दिस एज अ क्लोज ब्रैकेट, बराबर। तो ये साइन इनवर्स एंड साइन नलीफाई हो जाएगा, ये बचा है टू थीटा। व्हाट इज थीटा हियर, हमने ऑलरेडी मेंशन किया थीटा इज इक्वल टू क्या होता है, साइन इनवर्स एक्स, सो इट इज टू साइन इनवर्स एक्स। ओके, सो फिर से देख लो ये एग्जाम्पल, इफ यू हैव एनी क्वेरी यू कैन पॉज द लेक्चर एनी टाइम, राइट इट वंस एंड देन सी व्हाट आई एम एक्सप्लेनिंग। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट एग्जाम्पल इज दिस, कॉस इनवर्स 2x स्क्वायर माइनस 1 एंड इट इज 2 cos x, 2 cos inverse x लाना है। चलो अब फिर से वही, ये सब जो पैटर्न एग्जाम्पल है उसमें कुछ भी करके इधर आपको ऐसे थीटा या ऐसा फंक्शन लाना है जो cos inverse को नलीफाई कर दे। तो हमारे पास फॉर्मूला है ये रहे, मैंने ये याद करवाई थी पहले बिगिनिंग में, आज के बिगिनिंग के लेक्चर में मैंने ये कराया था, ये था 1 प्लस cos 2x
क्या होता है 2 cos square theta, 1 plus cos 2 theta is equal to 2 cos square theta. तो हम अगर 1 को उस साइड शिफ्ट कर ले ये वाला, तो ये प्लस का क्या हो जाएगा माइनस. तो फार्मूला क्या बना, cos 2 theta is equal to cos 2 theta is equal to क्या हुआ 2 cos square theta minus 1. ओके सो यहां पे इसको कंपेयर करो, ये जो टर्म है वो, ये जो फॉर्म आया वो, और इधर कंपैरिजन करो. सो हम क्या कर सकते हैं, इधर x के बदले या x square के बदले, x के बदले हम रखेंगे cos theta. सो ये क्या हुआ 2 cos square theta minus 1. व्हाट विल बी 2 cos square theta minus 1, ये रहा फार्मूला cos 2 theta. ओके तो पहले चेक कर लो 2 theta कहां पे है, बाद में ये कैंसिल करना है. सो पहले तो 0 less than x less than 1 है, हमने कौन से थीटा के लिए ये काम चालू स्टार्ट किया है, 0 less than x less than 1 है. तो हम क्या करेंगे cos लगाएंगे इधर. चलो एंड यू मस्ट बी अवेयर ऑफ दिस फैक्ट कि इनइक्वालिटी जो 11th में आप पढ़े होंगे, जब भी आप डिक्रीजिंग फंक्शन लगाते हो कोई इनइक्वालिटी के ऊपर बराबर, तो वो क्या करता है, ये इनइक्वालिटी को चेंज करता है. उसका भी लॉजिक है, if I'll get time I'll explain that. Otherwise अभी ऐसा समझ लो कोई function अगर decreasing है तो ये inequality को क्या करता है, change कर लेता है. So 0 cos 0 कब होता है 5/2. यहाँ पे x के बदले हमने क्या ले लिया theta. Now what is cos 0, cos 0 कब होता है, means 1 cos की value 1 कब होगी, it is at cos 0, right. So there is 0 theta जो है वो 0 से 5/2 के बीच में है, हमें theta चाहिए, हमें क्या चाहिए 2 theta. So हम क्या करेंगे, ये inequality को 2 के साथ multiply कर लेंगे. ये रहा क्या आया 0 to pi which belongs to open close interval 0 to pi which is the range of cos inverse. तो ये दोनों cancel हो जाएगा और 2 theta, 2 theta क्या होगा 2 cos inverse x. Okay, theta की value यहां से हम ले सकते हैं, ये रहा 2 cos inverse x. Simple example. Okay, it's a basic example for your practice. Now, next example we'll talk about is, okay, थोड़े rules मुझे समझाने हैं substitution के, बाद में हम example करेंगे. So, usually, अगर root के अंदर ऐसे term रहते हैं, 1 minus x square, मतलब तो हम x equal to cos theta लेंगे, या फिर x equal to sin theta लेंगे, तो ये root को हम निकाल पाएंगे आराम से. कई एग्जांपल में हमें रूट निकालने का काम करना होता है, तो उसके लिए ये स्पेसिफिक सब्स्टिट्यूशन है. ये एक्चुअली 10th स्टैंडर्ड में आप पढ़ के आए हो कि आपको 1 x2 फॉर्म में कन्वर्जन एक वैल्यू में चाहिए, तो ये आपको फार्मूला देगा. मींस अगर 1 cos2 लिखोगे, व्हाट इज 1 cos2, 1 cos2 थीटा इज इक्वल टू क्या होता है sin स्क्वायर थीटा एंड वाइस वर्सा. सो अगर x इक्वल टू sin रखोगे तो 1 sin2 क्या होगा cos2. सिमिलर इज दिस 1 plus x square है, तो आपके पास ये formula है कि 1 plus tan square theta is equal to sec square theta, मतलब, so ये होता है another type of substitution. अगर root निकालना है कुछ भी करके, ये वाला, ये root निकालना है, तो आपको 1 plus x square को क्या करना पड़ेगा, x को अगर tan theta ले लोगे, तो 1 plus tan square क्या होता है, sec square theta. तो ये आप अंदर रखोगे तो this will help us to get rid of root. ये root निकालने का काम, this to remove roots. These are some important substitutions जो integration भी आने वाले हैं आगे जाके. So we'll go ahead on to the next example. These are lengthy and good example. 3 marks के range के ये सब example है, अच्छा example है. So we'll start with 6th example. Okay. So the example is tan inverse 3x minus x cube 1 minus 3x. This is a question. अब एक formula है कि अगर x की value हम tan theta रखेंगे, तो ये form बनेगा tan inverse 3, ये x के बदले हमने यहाँ पे रखा है tan, ये भी x के बदले रखा है tan. So, ये बना 3 tan theta minus 10 cube theta 1 minus 3 tan square theta. ये actually formula है. This is a formula of tan 3 theta. किसका formula है?
10 थीटा. नाउ व्हाट वी हैव टू वेरीफाई, ये 3 थीटा जो है वो कहां पे है. तो अभी आपको क्वेश्चन में ये लिंक दिया है कि भाई x या x जो भी है दैट इज 0 लेस देन x लेस देन 1/√3. क्वेश्चन में ये लिंक दिया है. ओके, वो मैंने ऊपर मेंशन नहीं किया बट आई विल राइट इट एक्सप्लेन इट डायरेक्टली हियर. सो अगर हम 10 के फॉर्म में इसको कन्वर्ट करें तो 0 क्यों होता है 0, यहां पे हमने थीटा रख दिया. 10 की वैल्यू 1/√3 कब होती है, पाई बाय 6 के ऊपर. ओके, सो हमें इधर क्या चाहिए, 3 थीटा चाहिए. यहां पे सिर्फ थीटा है तो हम इसको 3 के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे. ओके, तो ये क्या बनेगा, 0 into anything is 0, 3 into 3 theta is 3 theta. यहां पे 3 को मल्टीप्लाई करेंगे तो वो क्या बनेगा, पाई बाय 2. सो अब 3 थीटा कहां पे आया, व्हेयर इज 3 थीटा, 3 थीटा tan inverse की रेंज में है. So which belongs to, you can write this as which belongs to open interval minus pi by 2 to pi by 2. Okay, so ये tan inverse और tan cancel हो गया, सिर्फ बचेगा क्या, 3 theta. Now what is theta, जो आपने यहाँ पे suppose किया है उसके ऊपर से आराम से लिख सकते हो कि theta is equal to tan inverse x. ये रहा आपका theta, is your theta is equal to tan inverse x, वो आपने यहाँ रखा है. चलो नेक्स्ट एग्जांपल, एंड वन ऑफ माय फेवरेट एग्जांपल, ये एग्जांपल मेरे हिसाब से बोर्ड के लिए आ सकता है. सो इंपॉर्टेंट एग्जांपल, लेट अस टेक क्विक रिव्यू ऑन इट. चलो सो कॉट इनवर्स, कॉट इनवर्स, एंड यहां पे क्वेश्चन में लिंक दिया है जो मैंने इधर बाय मिस्टेक मेंशन नहीं किया. हियर द लिंक इज गिवन दैट x की वैल्यू जो है वो 0 लेस देन x लेस देन क्या दिया है, पाई बाय 2 दिया है. ये साथ में लिंकेज है क्वेश्चन के साथ, मैंने बाय मिस्टेक इधर लिखा नहीं है. चलो सो हम पकड़ेंगे ये रूट वाले, ये कुछ भी करके रूट निकालना है, मतलब प्रोसेस ऑफ रिमूविंग द रूट. सो यहां पे कुछ सब्स्टिट्यूशन तो ले नहीं सकते हम, मतलब सो 1 के बदले, ये परफेक्ट स्क्वायर हमने आगे भी बनाया है, 1 के बदले मैंने लिखा है sin स्क्वायर x / 2 + cos स्क्वायर x / 2 ये रहा रूट के अंदर. एंड sin x को हमने लिखा है 2 sin x / 2 cos x / 2 2 sin x / 2 cos x / 2. ओके, सो sin square x / 2 + cos square x / 2 क्या होता है, 2 sin x / 2 cos x / 2. अब ये जो है वो क्या हुआ, परफेक्ट स्क्वायर हुआ. ये परफेक्ट स्क्वायर है किसका, sin x / 2 + cos x / 2 का होल स्क्वायर. अब इसको मैंने नंबर 1 दिया है और उसका एक्सप्लेनेशन मैंने नीचे लिखा है. ओके, कि अगर हम ये है स्क्वायर और इसके रूट ये है इसका रूट. ओके, तो स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट विल गेट कैंसिल एंड यू विल गेट द आंसर दिस. सो ये वन इक्वेशन को लिंक करता हुआ सॉल्यूशन ये रहा. अब ये इंपॉर्टेंट है, दिस वन इज मोर इंपॉर्टेंट. चलो वन को फिर से परफेक्ट स्क्वायर बनाना है तो हम क्या करेंगे, वन के बदले साइन स्क्वायर एक्स बाई टू प्लस कॉस स्क्वायर एक्स बाई टू कर देंगे. ओके, एंड sin x को फिर से ऊपर जैसे किया वैसे ही 2 sin x / 2 cos x / 2 बीच में माइनस है. नाउ इट इज ऑन योर परसेप्शन, इट इज ऑन योर थिंकिंग कि आप किसका परफेक्ट स्क्वायर बनाना चाहते हो. बराबर, दो केसेस हो सकते हैं. मैंने इधर पर्टिकुलरली sin x / 2 - cos x / 2 का स्क्वायर कर लिया. अब व्हेन आई टेक दिस स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट ऑफ, तो मुझे ये श्योर नहीं है कि ये वैल्यू पॉजिटिव होगी या नेगेटिव होगी. इसके लिए मैं क्या करूंगा, इसको मॉड्यूलस में डाल दूंगा ये रहा. ओके, इसको हम मॉड्यूलस में डाल देंगे. सो sin x / 2 - cos x / 2 हमने मॉड्यूलस में रखा बिकॉज़ वी आर नॉट श्योर ये पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा. ओके, सो वो हम चेक करेंगे कि भाई इसकी वैल्यू पॉजिटिव है या नेगेटिव है. सो उसके लिए x / 2 कहां पे है वो चेक कर लेते हैं. पहले ये हमें क्वेश्चन में दिया है कि भाई ये जो 0 less than x less than pi / 2 है, अब x by x को डिवाइड कर लो, 0 less than x by 2 less than pi by 4, 2 के साथ डिवाइड किया तो pi by 4 तक, means x by 2 की वैल्यू कहाँ है, first quadrant में, this is first quadrant, ये कहाँ पे है, first quadrant पे है, this is first quadrant, this is first quadrant, बराबर. अगर ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, अगर थीटा मतलब जो x by 2 है यहाँ पे पर्टिकुलरली, ओके, वहाँ पे अगर x by 2 है, ये जो x by 2 है
ये x by 2 ये कौन से क्वाड्रेंट पे आ रहा है ओके तो x by 2 इज फ्रॉम 0 टू पाई बाय 4 अब 0 से पाई बाय 4 के अंदर समझने की ट्राई करेंगे कि cos की वैल्यू 1 से लेके 1 by root 2 जाती है और sin की वैल्यू 0 से लेके 1 by root 2 आती है तो कौन छोटा हुआ या कौन बड़ा हुआ cos इज ग्रेटर देन sin cos की वैल्यू sin से बड़ी होगी सो हमने क्या लिखा sin x by 2 लेस देन cos x by 2 सो अगर हम cos को सेव कर देते अपनी जगह से cos को सेव कर लेते हैं यहां पे sin के साइड पे तो हम क्या लिखेंगे इसको sin x by 2 minus cos x by 2 less than 0 कहने का मतलब हुआ ये नेगेटिव हुआ अगर ये नेगेटिव है तो हमें ये समझना है कि मॉड्यूलस की वैल्यू दो केसेस पे जाती है एक तो होती है माइनस x और दूसरी होती है प्लस x माइनस x कब होता है जब x नेगेटिव होता है तब प्लस x कब होता है जब x पॉजिटिव होता है तब ओके सो मॉड्यूलस x का वैल्यू दो होता है जैसे माइनस एक्स और प्लस एक्स डिपेंड करता है अंदर मॉड्यूलस के अंदर कौन सी वैल्यू है उसके ऊपर तो यहाँ पे भी क्या है मॉड्यूलस के अंदर जो केस है साइन एक्स बाई टू माइनस कॉस एक्स बाई टू ओके ये जो पूरा है ये नेगेटिव हुआ अगर ये नेगेटिव है तो वो क्या वैल्यू रिफ्लेक्ट करेगा माइनस के साथ रिफ्लेक्ट करेगा ये रहा माइनस ऑफ साइन एक्स बाई टू माइनस कॉस एक्स बाई टू माइनस अंदर ले लिया तो ये हुआ कॉस एक्स बाई टू माइनस साइन एक्स बाई टू सो हमारे पास थोड़े सिंप्लीफिकेशन आ गए हैं क्या है सिंप्लीफिकेशन तो 1 प्लस cos x का होने वाला है 1 प्लस sin x का सिंप्लीफिकेशन आ रहा है ये 1 का सिंप्लीफिकेशन ये रहा और ये जो है अंडर रूट 1 माइनस sin का आंसर आ रहा है ये रहा cos x by 2 माइनस sin x by 2 सो हम उसको सिंप्लीफाई करके लिख दिया इधर और ऊपर कौन कैंसिल हो रहा है साइन कैंसिल नीचे कौन कैंसिल हो रहा है कॉस सो ऊपर बचा है कॉस एक्स बाई टू बचा है टू कॉस एक्स बाई टू और नीचे बचेगा साइन एक्स बाई टू क्या टू साइन प्लस साइन क्या होता है टू साइन ये टू टू कैंसिल सो बचा कॉस अपॉन साइन कॉट अब एक्स बाई टू कहाँ पे है वेर इज एक्स बाई टू तो एक्स बाई टू इज इन फर्स्ट क्वार्टर मीन जीरो less than x by 2 less than pi by 4 which belongs to cot inverse ki range kya hai open interval 0 to pi okay so ye agar iske andar aata hai to we can cancel this off aur ye nullify ho cancellation actually nahi keh sakte cot inverse into cot kya hota hai I ya 1 okay so that is x by is your answer so one of the best example ऑफ द एक्सरसाइज या ये जो मैंने एक्सरसाइज कराई उसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है एंड वन ऑफ माई फेवरेट ओके नेक्स्ट फॉर द इनवर्स ट्रिगोनोमेट्री गो अहेड एंड टू दिस एग्जाम्पल ये ऐसा एग्जाम्पल तीन बार रिपीट हो सकता है यहाँ से आगे सो वॉट इज द फॉर्मूला बिफोर वी गो अहेड सी द फॉर्मूला इज वन प्लस कॉस एक्स वॉट इज वन प्लस कॉस एक्स 2 cos square x by 2 आगे भी हम डिस्कस कर चुके हैं ये फॉर्मूला वन मोर टाइम आई एम मेंशनिंग कि आपका अटेंशन इधर रहे आपको समझ में आए व्हाट आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन इज 1 plus cos x व्हाट इज 1 plus cos x 1 plus cos x क्या होता है तो यहां पे हम लिखेंगे 1 plus cos x के बदले 2 cos square x by 2 और रूट है तो स्क्वायर रूट एंड स्क्वायर कैंसिल लेकिन हमें पता नहीं है x by 2 कहां पे है उसके लिए हमने क्या लिखा है इसको मॉड्यूलस फॉर्म में लिखा है इसको हमने लिखा है मॉड्यूलस फॉर्म में सिमिलरली 1 माइनस कॉस का क्या होता है 2 साइन स्क्वायर एक्स बाई टू ये रूट टू हमने पहले से दोनों में से कॉमन निकाल दिया है ये है साइन एक्स बाई टू फिर से मॉड्यूलस में सिमिलरली 1 प्लस कॉस का क्या होगा 2 कॉस स्क्वायर यहाँ पे रखा रूट टू बाहर ये रहा ये पॉजिटिव है नेगेटिव है क्या है पता नहीं है सो हम इसको मॉड्यूलस में लिख रहे हैं यहाँ भी साइन को भी 1 माइनस कॉस का क्या होने वाला है 2 साइन nothing simply we have substituted the formula that is here okay फिर square root लिया square root लेने के बाद हमें पता नहीं था कि भाई ये positive है negative वो verify करेंगे तो वो हमने इसलिए यहाँ पे लिखा ये root two गया cancel so cos x by 2 मतलब x by 2 कहाँ पे आपको question में ये दिया है pi less than x less than 3 pi by 2
x by 2 बना लो, क्या होगा, डिवाइड बाय 2 कर लेंगे इसको, डिवाइड बाय 2 करेंगे तो ये यहाँ पे आएगा पाई बाय 2 लेस देन x बाय 2 लेस देन 3 पाई बाय 4, कहाँ पे आया, पाई बाय 2 3 पाई बाय 4 ये रहा, पाई बाय 2 हियर 3 पाई बाय 4, कौन सा क्वाड्रेंट हुआ ये, सेकंड क्वाड्रेंट, राइट। सेकंड क्वाड्रेंट में, सेकंड क्वाड्रेंट के अंदर साइन पॉजिटिव है, कॉस नेगेटिव है, सो ये लिखा है हमने माइनस कॉस एक्स बाई टू प्लस साइन एक्स बाई टू, ओके। नीचे कॉस नेगेटिव है तो माइनस कॉस एक्स, माइनस कॉस एक्स, साइन पॉजिटिव है लेकिन यहाँ पे माइनस है, सो इट इज माइनस साइन एक्स, सो ये माइनस, ये माइनस को हम निकाल के ऊपर ले लेंगे, सो ये क्या हो गया, ये जो नेगेटिव है वो हो जाएगा पॉजिटिव, ये जो पॉजिटिव है वो हो जाएगा नेगेटिव, और ये माइनस का हो जाएगा कॉस एक्स बाई टू प्लस साइन एक्स बाई टू। अब आपको याद होगा ये एग्जाम्पल हम आगे भी कर चुके हैं, फिर भी एक बार फिर से समझा रहा हूँ कि कॉस एक्स बाई टू माइनस साइन एक्स बाई टू अपॉन कॉस एक्स बाई टू प्लस साइन एक्स बाई टू, तो ये पैटर्न है और उसको हमने आगे भी सॉल्व किया है कॉस के साथ डिवाइड करके, कॉस के साथ डिवाइड करके मैं डायरेक्ट फॉर्म लिख रहा हूँ क्योंकि आगे ये हम ऑलरेडी दो बार कर चुके हैं ये, सो दैट इज पाई बाई फोर माइनस एक्स बाई टू वन प्लस पाई बाई फोर एक्स बाई टू। अब इसका सिंप्लीफिकेशन क्या आएगा, 10 पाई बाय 4 माइनस एक्स बाय 2 ये रहा, मैंने इधर कैंसिल किया है बट वी हैव टू वेरीफाई कि पाई बाय 4 माइनस एक्स बाय 2 कहाँ पे आता है, सो उसका सिंप्लीफिकेशन ये है रेड कलर में है कि अगर एक्स बाय 2 है तो वो यहाँ पे आता है, अगर हम माइनस के साथ इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो इंटरवल क्या होगा, पाई बाय 2 का माइनस पाई बाय 2 लेस देन का हो जाएगा ग्रेटर देन, x by 2 का क्या हो जाएगा माइनस एक्स बाई टू लेस देन का हो जाएगा ग्रेटर देन इज माइनस 3 पाई बाई 4। अब क्या चाहिए हमें, ये रहा पाई बाई 4 माइनस एक्स बाई टू, पाई बाई 4 ऐड कर लो, पाई बाई 4 ऐड कर लेंगे तो ये हो जाएगा माइनस पाई बाई 2 प्लस पाई बाई 4, कैलकुलेट करो क्या होता है, आई होप यू नो दिस सिंपल कैलकुलेशन, दिस माइनस पाई बाई 4, ये जो चाहिए वो थीटा आ गया, माइनस 3 बाई 4 प्लस प्लस पाई बाई 4 किया पाई बाय 4, तो इसका आंसर आने वाला है माइनस पाई बाय 2, ओके। सो माइनस पाई बाय 4 टू माइनस पाई बाय 2 कहाँ पे है, माइनस पाई बाय 4 टू माइनस पाई बाय 2 कहाँ पे होगा ये, इज इट बिलोंगिंग टू द रेंज ऑफ टैन इनवर्स और नॉट, यस इट बिलोंग्स टू, इट बिलोंग्स टू माइनस पाई बाय 2 टू पाई बाय 2, तो ये क्या होगा, कैंसिल हो गया, आंसर क्या बचा, पाई बाई 4 माइनस एक्स बाई 2, पाई बाई 4 माइनस एक्स बाई 2, थैंक यू। नेक्स्ट एग्जांपल, नेक्स्ट एग्जांपल इज जस्ट एग्जैक्टली सिमिलर टू द वन दैट वी हैव डन ऑन द प्रीवियस स्लाइड। यहाँ पे क्या है देखो, ये है एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर, ये एक्स स्क्वायर के बोले कॉस थीटा ले लो, एग्जैक्टली द वन विच वी हैव डन हियर, से इधर क्या है कॉस है, इधर क्या है कॉस है, ओके। सो एग्जैक्टली वहां का एग्जांपल है ये रहा, वन प्लस एक्स स्क्वायर वन माइनस एक्स स्क्वायर वन प्लस एक्स स्क्वायर वन माइनस एक्स स्क्वायर, क्या सपोज करेंगे, इधर आपके सामने लिखा है ये रहा एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू क्या लिया है हमने कॉस थीटा, सो थीटा क्या बन जाएगा कॉस इनवर्स एक्स स्क्वायर, इसकी जरूरत नहीं है, वन प्लस कॉस थीटा वन माइनस कॉस थीटा वन प्लस कॉस थीटा वन माइनस कॉस थीटा एग्जैक्टली सिमिलर टू द प्रीवियस स्लाइड। सो वन प्लस कॉस का क्या होगा मॉड्यूलस के अंदर कॉस, वन माइनस साइन का क्या होगा मॉड्यूलस के अंदर साइन, ये दोनों रूट टू कॉमन निकाला, ये दोनों गए कॉस, अब थीटा बाई टू कहाँ पे है वो हमें चेक करना है, तो उसके लिए ये इंपॉर्टेंट सिंप्लीफिकेशन ध्यान दो, माइनस वन टू वन के बीच में माइनस, ये क्वेश्चन में दिया है ये वैल्यू इज ऑलरेडी गिवन टू अस इन द क्वेश्चन, ओके। सो अगर हम स्क्वायर करेंगे ये वैल्यू का तो नेगेटिव वैल्यू का स्क्वायर क्या होता है पॉजिटिव, और माइनस वन का स्क्वायर क्या होगा वन, सो ये जो माइनस वन से जीरो तक की जो भी वैल्यू है इसका स्क्वायर क्या हो जाएगा पॉजिटिव, सो ये अगर स्क्वायर करेंगे तो इंटरवल किसके फॉर्म में चला जाएगा जीरो से लेके वन तक। अब हम कॉस के रेंज पे लगाएंगे और आगे हम डिस्कस किया है कि कॉस डिक्रीजिंग फंक्शन है, तो जैसे हम डिक्रीजिंग फंक्शन लगाएंगे तो इनइक्वालिटी विल गेट चेंज,
अब लेस देन का क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन, कॉस जीरो कब होता है पाई बाई टू पे, ये एक्स स्क्वायर के बदले आया थीटा, कॉस की वैल्यू वन कब होती है जीरो के लिए, ये इनइक्वालिटी क्या हो गई चेंज, क्यों डिक्रीजिंग, डिक्रीजिंग फंक्शन, ओके सो डिक्रीजिंग फंक्शन है इसलिए ये ग्रेटर देन आया। अब क्या होगा, जीरो से पाई बाई टू में तो क्या है, ऑल फंक्शंस आर पॉजिटिव, सो ये कॉस ये रहा, ये साइन ये रहा, ये कॉस यहाँ पे है, साइन इज हियर, ओके सो हियर सेम एग्जांपल, आई थिंक इट इज कमिंग फॉर द फोर्थ और फिफ्थ टाइम, सो यू शुड नो दिस नाउ। तो कॉस के साथ डिवाइड करेंगे तो ये क्या होगा वन, सो वन को हमने डायरेक्ट लिख लिया टेन पाई बाई फोर इज टेन, दिस एग्जाम्पल यू कैन सॉल्व नाउ आई थिंक, बिकॉज यू हैव ऑलरेडी प्रॉब्लम वी आर डूइंग फोर्थ एग्जाम्पल ऑफ सच टाइप। सो पाई बाई फोर प्लस एक्स बाई टू थीटा बाई टू आया, अब थीटा की वैल्यू क्या आई रही, जस्ट पुट द वैल्यू एंड ये रेंज आप वेरीफाई कर सकते हो पाई बाई फोर प्लस थीटा बाई टू टू कहाँ पर आता है वो, मतलब ये आपके सामने लिखा ही है पाई बाई टू प्लस पाई बाई फोर विच बिलोंग्स टू, ये कहाँ पर आएगा, विच बिलोंग्स टू कौन सी रेंज, ओपन इंटरवल माइनस पाई बाई टू टू पाई बाई टू, ओके नेक्स्ट इम्पोर्टेंट tan इनवर्स, ये थोड़ा सिमिलर लग रहा है किससे, ये रहा आपके सामने ये रहा, यहाँ से दो तीन बार आया है, अब सिर्फ यहाँ पे नया क्या है, यहाँ पे नया ये है कि यहाँ पे a b फॉर्म में लिखा है, तो हम क्या करेंगे इसको डिवाइड करेंगे डिवाइडिंग बाय b cos x, क्यों क्यों भाई, तो अगर a बाई बी कॉस एक्स लिखेंगे लाइक a cos x तो है ही, b cos x के साथ डिवाइड करेंगे तो ये क्या बनेगा a बाई बी, ओके यहाँ से b कैंसिल तो ये बचा 10, यहाँ पे क्या होगा 1 प्लस a बाई बी 10, अब a बाई बी को हम ले लेंगे 10 अल्फा, सो 10 अल्फा माइनस 10x अपॉन 1 प्लस 10 अल्फा इंटू 10x, सो ये बना 10 इनवर्स 10 अल्फा माइनस एक्स, ओके सो यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट है, ये डायरेक्ट कैंसिल करके आंसर तो मैंने लिखा है लेकिन वी नीड टू अंडरस्टैंड, ये एक्चुअली एंड में लिखना होता है, यहाँ से ये सिंप्लीफिकेशन साइड पे मैंने एक्सप्लेन किया है, सी व्हाट इज द केस, हमें क्वेश्चन में ये चीज दिया है कि एक्स की वैल्यू माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में एंड ए बाई बी 10x इज ग्रेटर देन माइनस 1, ये दो केसेस हमें दिए हैं। नाउ हमारे पास थीटा कौन सा सपोज किया है, सॉरी दिस इज थीटा इज नॉट सपोज, माइनस पाई बाई टू टू पाई बाई टू इज हियर, सो हम क्या करेंगे माइनस पाई बाई टू से जीरो में डिवाइड किया, ऐसा क्यों, व्हाई वी आर नॉट श्योर 10 की वैल्यू पॉजिटिव कहाँ पे नेगेटिव कहाँ पे, या इसका सिंप्लीफिकेशन क्या आएगा, तो माइनस पाई बाई टू टू जीरो के अंदर 10 क्या होता है, 10 क्या होता है ये रहा नेगेटिव, सो ये a बाई बी 10x ग्रेटर देन क्या है माइनस 1 है, ओके अब 10 की वैल्यू क्या होगी यहाँ पे नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, तो हम नेगेटिव निकालेंगे तो सिर्फ यहाँ पे बचेगा a बाई बी, उसका क्या होता है 10 अल्फा, ओके माइनस निकाला तो ये लेस ग्रेटर देन का क्या हुआ लेस देन हो गया, और ये माइनस 1 का क्या हो गया 1, ओके सो 10 अल्फा इज लेस देन 1, सो अगर आप 1 के बदले 10 पाई बाई 4 लिख लोगे तो अल्फा की वैल्यू क्या होगी लेस देन पाई बाई 4, कौन से क्वाड्रेंट में, इन फोर्थ क्वाड्रेंट, इन फोर्थ क्वाड्रेंट अल्फा की वैल्यू क्या है पाई बाई 4 से छोटी है, अब ये क्यों कर रहा हूँ बिकॉज आई एम नॉट श्योर पाई बाई 4 का कितना होता है, बराबर उसके लिए हमें अल्फा माइनस एक्स ढूंढना है कि वो कहाँ पे है, तो पहले हम अल्फा ढूंढ रहे हैं, सिमिलरली 0 से पाई बाई 2 के अंदर 10 क्या होता है बोलो, 0 से पाई बाई 2 में 10 क्या होगा पॉजिटिव, ये रहा आपके सामने लिखा है पॉजिटिव, ओके सो अगर वो पॉजिटिव है तो यहाँ से ये जो रीजन है उसके ऊपर से हम जा रहे हैं आगे, यहाँ से ये रहा क्या होगा ये पॉजिटिव, ओके सो माइनस पाई बाई फोर को वन को क्या लिखूंगा मैं
my 10 was 10 minus pi by 4. So obviously अगर मैं 10 function निकालूंगा तो alpha की value क्या बनेगी? Alpha is greater than minus pi by 4. कौन से quadrant में? कौन से quadrant में? In the first quadrant your alpha is greater than minus pi by 4. In your fourth quadrant your alpha is less than pi by 4. Now हमें ढूंढना है alpha minus x. चलो तो पहले x वाली लाइन कहाँ पे है? ये रही, बराबर. तो हम क्या करेंगे, पहले दो पार्ट में डिवाइड करेंगे ऑब्वियसली, क्योंकि 10 की वैल्यू पॉजिटिव नेगेटिव कहाँ पे पता नहीं है. तो हम क्या करेंगे, ये x को दो पार्ट में डिवाइड कर लो. ये रहा, एक पार्ट हुआ माइनस पाई बाई टू लेस देन x लेस देन 0. ये हमने एक्सप्लेनेशन जो किया है वो किस क्वाड्रेंट का, ये रहा फोर्थ क्वाड्रेंट, फोर्थ क्वाड्रेंट. और ये जो है वो किसका है, ये है फर्स्ट क्वाड्रेंट. ओके, अब यहाँ पे हमें बनाना है अल्फा माइनस एक्स. सो ये एक्स को नेगेटिव बनाना है तो माइनस के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ऑब्वियसली ये माइनस का हो जाएगा, प्लस प्लस का हो जाएगा, माइनस जीरो विल बी एज इट इज. इनइक्वालिटी भी चेंज हो जाएगी. अब इन दिस क्वाड्रेंट, ये जहां पे भी है कहां पे आई है, ये कहां पे आया, पाई बाई टू से जीरो फर्स्ट में आया. फर्स्ट के अंदर आपको कौन सा अल्फा लेना है, ये जो है दैट इज इन फर्स्ट क्वाड्रेंट. फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर यहाँ पे फर्स्ट क्वाड्रेंट है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर अल्फा इज ग्रेटर देन क्या है, पाई माइनस पाई बाय फोर. ये हमने प्रीवियस स्लाइड में डिराइव किया है कि अल्फा की वैल्यू क्या होगी, माइनस पाई बाय फोर होगी. This quadrant alpha is greater than minus pi by 4. तो हम क्या करेंगे, ये दोनों साइड पे minus pi by 4 की जो मिनिमम वैल्यू होगी, minus pi by 4 तो नहीं ले सकते, लेकिन हमने क्या किया है minus pi by 4, वैसे भी ये inequality में equal to नहीं है. सो हम क्या करेंगे, यहाँ पे pi by 4 लेके समझा देंगे कि pi by 2 minus pi by 4 greater than इधर पाई बाय फोर नहीं, अल्फा डालूंगा क्योंकि ये अल्फा की वैल्यू के ऊपर बात हो रही. सो इन अ वे ये वैल्यू माइनस पाई बाय फोर एंड पाई बाय फोर के बीच में आ रही है. सो विच बिलोंग्स टू ओपन इंटरवल माइनस पाई बाय टू टू पाई बाय टू. सो टेन इनवर्स और टेन क्या हो जाएगा कैंसिल, ये केस में आंसर आ गया एक्स माइनस अल्फा माइनस एक्स. अगर ये एक्स फर्स्ट क्वार्टर में है तो माइनस के साथ क्यों, हमें बनाना क्या है अल्फा माइनस एक्स, तो माइनस के साथ मल्टीप्लाई कर लो तो ये हो जाएगा जीरो माइनस एक्स ग्रेटर देन माइनस पाई बाय टू. ये कहाँ पे है, व्हेयर इज दिस, ये अब आया फोर्थ क्वाड्रेंट में. फोर्थ क्वाड्रेंट में अल्फा कैसा लेना है, फोर्थ क्वाड्रेंट में अल्फा कौन सा, फोर्थ क्वाड्रेंट में सॉरी अल्फा कौन सा लेना है, अल्फा इज लेस देन पाई बाय फोर. लेस देन पाई बाय फोर है तो हम पाई बाय फोर से ही ऐड कर लेंगे दोनों साइड पे. तो ये कहाँ पे आ गया, पाई बाय फोर टू माइनस पाई बाय फोर विच बिलोंग्स टू माइनस पाई बाय टू टू पाई बाय टू. सो टेन इनवर्स टेन कैंसिल, आंसर इज ये अल्फा जो है वो क्या बना, अल्फा की वैल्यू क्या है, टेन अल्फा इज इक्वल टू ए बाय बी है. सो अल्फा इज इक्वल टू क्या बनेगा, टेन इनवर्स ए बाय बी. सो अल्फा की वैल्यू हमने ये रखी है, टेन इनवर्स ए बाय बी. सो इज योर आंसर. ओके, गुड एग्जांपल एंड वन ऑफ द लाइकली क्वेश्चन टू बी आस्क, बोर्ड के लिए भी इम्पोर्टेंट है. ओके, नेक्स्ट, साइन इनवर्स साइन एक्स बाय साइन एक्स प्लस कॉस एक्स, दिस इज योर एग्जांपल. साइन इनवर्स साइन एक्स प्लस कॉस एक्स बाय रूट टू, तो रूट टू को दोनों साइड पे डिवाइड कर लो. ओके, सो ये हुआ वन बाय रूट टू को हमने लिखा कॉस पाई बाय फोर, वन बाय रूट टू को लिखा साइन पाई बाय फोर. सो साइन अल्फा कॉस बीटा, कॉस अल्फा साइन बीटा, ये किसकी फॉर्मूला है,
sin alpha minus sin alpha plus beta, you should know this. Sin a plus b kya hota hai? Sin a cos b plus cos a sin b. तो इसके ऊपर से ये फॉर्म बन गया है sin x plus pi by 4. Now you must verify कि x plus pi by 4 sin inverse की रेंज में है कि नहीं है. You know this very well now. I'm not wasting time on it. Go through it. Okay, and final answer क्या हो जाएगा? X plus pi by 4. So I hope यहाँ तक के जो भी example है वो आपको समझ में आए होंगे. It is almost 1:15 now. So video मेहनत करके बना रहा हूँ. I hope you like it and improvement. Obviously, slowly and gradually we'll try our level best to improve the quality of video. Okay, so like kariye, and if you like really like it, please subscribe it so that ye pure 12 ka syllabus aapko aise hi YouTube pe deta rahunga, and probably last moment pe aapko ye revision ke liye help karega. So